Take me up to heaven. Heaven, heaven. Yeah, she got me reaching still. Still. Nothing to stop me falling. Who knew that looks could kill? I don't wonder why I'm breathing heavy like the weight of it's on my chest. On my chest. Cause it ain't no lie. खूबसूरत खूबसूरत आगे आगे भी जा रहे पीछे ही हो लो जी हम एक पॉइंट पे आ गए हैं और व्यू आप चेक करें फुल हाइट पे बहुत खूबसूरत व्यू है उधर ऊपर चलें कि ऊपर पहाड़ी थी उस पर आए हैं नीचे हमने अपनी बाइक छोड़ दी है वो देखें वो बाइक खड़ी है हमारी और हम इधर ऊपर आ गए एक व्यू लेने के लिए तो काफ़ी खूबसूरत जगह है ये नो डाउट खानसपुर का जितना सुना था असल में देखने का एक अलग ही एक्सपीरियंस है बहुत खूबसूरत पीसफुल इन्वायरमेंट साफ़ सुथरा है और बहुत अच्छी जगह है मुझे बहुत पसंद आई है और अभी तो सिर्फ एक्सप्लोर कर रहे हैं इसको होटल अभी लेना है होटल देखते हैं अभी तो बाकी अभी एक्सप्लोर करते हैं इसको और साथ आपको भी दिखाते हैं हम एक खानसपुर की एक जगह पे आए हैं जो बहुत ही पुरानी और बहुत खूबसूरत जगह बनी हुई है 1865 में ये चर्च बना था और बड़ा खूबसूरत चर्च बना हुआ है बड़ी एक अच्छी लुक दे रहा है बड़ा खूबसूरत चर्च है अभी अंदर जाने का हम देख रहे हैं हमने किसी को कहा है कि अंदर अगर जाने का है रास्ता तो बताएं तो पता करने गए हैं फिर आपको अंदर से भी दिखाते हैं बाकी लुक इसकी बिल्डिंग की बहुत खूबसूरत है वो चेक करो भाई ये किसने बोला देखो लोग ये हम चर्च के अंदर आ गए आप मुसलमान चल तू अपनी इबादत कर ले तूने अगर करनी है चल हाँ भी लगे
बड़ा यार खूबसूरत अंदर से बना हुआ है, लकड़ी का काम कितना अच्छा हुआ होगा ऊपर छत पे। ये इनकी अच्छा ये इबादत भी आ गई। ये अभी मतलब लोग आते हैं चर्च है, उन्होंने मेंटेन रखा हुआ। अभी भी कह रहे हैं कि यहाँ पे इबादत चलती है। तो ये फुली ऑपरेशनल है। गुडबल बहुत अच्छा हुआ है यहाँ पे। हाँ तुम्हें क्या करना है यहाँ पे, इबादत करनी है? आती है गाना? हाँ नहीं समझ नहीं आती। एक बार मना किया आती ना गाना। एक शेर भी है और कुछ पता नहीं चलता कब आ जाए। तो भाई ने बड़ा डरा दिया हमें, और साइज़ भी कहता फुल साइज़ है, सही पला हुआ है। उनकी जो बकरियां थी उनको भी उन्होंने मारा है। तो बस अब ये है कि हम यहाँ से निकल रहे हैं और बस पहुँच के फिर आपको अपडेट करते हैं फिर अब आगे हम किधर जा रहे हैं। रोटियों का पीस करके रख यार, तुम अपनी दो फड़ो ना।